हाँ तो दोस्तों, बर्फ को लोग कई तरह से इस्तेमाल करते हैं। इसका अलग अलग यूज होता है, लेकिन कभी आपने देखा है कि किसी ने बर्फ को वॉशिंग मशीन के अंदर डाल दिया? बर्फ का इतना बड़ा टुकड़ा हमारे पास मौजूद है और हम इसको यहाँ से तोड़ के वॉशिंग मशीन के अंदर डाल देते हैं। तो दोस्तों, हम पूरा ही डाल सकते थे, लेकिन इसका जो मुंह है वो थोड़ा छोटा पड़ गया, अंदर जाएगा नहीं, इसलिए इसको तोड़ देंगे और इसको इसके बाद इसके अंदर डाल देंगे। फिर वॉशिंग मशीन को यहाँ से ऑन कर दूंगा और फिर जब ये बर्फ अंदर जाता है और ये घूमती है तो कितना मजा आता है। तो अब वीडियो शुरू कर लेते हैं और इसको तोड़ने के बाद, डालने के बाद देखते हैं क्या होता है। वीडियो विशेषज्ञों की निगरानी में बनाया गया है। इस वीडियो में सुरक्षा का पूरा ध्यान रखा गया है। आप कृपया इसे घर पर दोहराने का प्रयास न करें। दोस्तों, आप देख सकते हैं बर्फ का इतना बड़ा टुकड़ा जब अंदर चला गया तो इस वॉशिंग मशीन की हालत अभी भी खराब हो चुकी है। और भी बहुत सारे टुकड़े में डाल देता हूँ इसके अंदर। और ये हमारी वॉशिंग मशीन बर्फ से आप देख सकते हैं भर चुकी है। अब इस वॉशिंग मशीन को मैं यहाँ से चालू कर दूंगा। ये फुली वर्किंग कंडीशन के अंदर है, आप देख सकते हैं इसमें लाइटिंग भी आ रही है। अब मैं इसको ऑन कर दूंगा ढक्कन लगा के और फिर देखते हैं क्या होता है। हाँ तो दोस्तों, मशीन को घूमने में बहुत ज्यादा दिक्कत हो रही है। आप देख सकते हैं अटक अटक के चल रही है। मैं इसका डोर ओपन करता हूँ घूमती हुई मशीन का। अंदर की हालत आप देख सकते हैं कैसी है। बहुत ज्यादा पावर यहाँ पे लगाना पड़ रहा है। और मैं अब फाइनली इसको बंद कर देता हूँ क्योंकि बहुत ज्यादा तकलीफ है ये झेल चुकी है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं बर्फ जो है यहाँ पे बहुत ज्यादा घुमा इधर उधर, और बर्फ के जो बड़े बड़े टुकड़े थे उनकी साइज भी अब काफी छोटी हो चुकी है। एक टुकड़ा मैं निकाल के दिखा देता हूँ आपको। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये बर्फ का जो टुकड़ा है वो कुछ इस तरीके का नजर आ रहा है और अंदर ये अब फंसा हुआ है, ये बाहर भी नहीं निकलेगा। अब दोस्तों, ऐसा रहा वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, सभी के साथ शेयर कर दीजिए। हम मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।